कहाँ तक हुआ था, सूरह रूम, लुकमान, सजदा, अहज़ाब। सूरह सबा जी, पेज नंबर तो इसमें नहीं है। सूरह सबा 34 नंबर का सूरा है। पेज सूरह सबा शुरू से, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम, بسم الله الرحمن الرحيم الحمد للذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور وقال الذين كفروا لا تأتين الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجس أليم ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد أفترى على الله كذبا أم به جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد أَفَلَمْ يَرَوْا إِلَى مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنْ نَشَأْ نَخْسِفْ بِهِمُ الْأَرْضَ أَوْ نُسْقِطْ عَلَيْهِمْ كِسَفًا مِنَ السَّمَاءِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِكُلِّ عَبْدٍ مُنِيبٍ وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا يَا جِبَالُ أَوِّبِي مَعَهُ وَالطَّيْرُ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدِ أَنِ اعْمَلْ سَابِغَاتٍ وَقَدِّرْ فِي السَّرْدِ وَعَمَلُوا صَالِحًا إِنِّي بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ وَلِسُلَيْمَانَ الرِّيحَ غُدُوُّهَا شَهْرٌ وَرَوَاحُهَا شَهْرٌ وَأَسَلْنَا لَهُ عَيْنَ الْقِطْرِ وَمِنَ الْجِنِّ مَنْ يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ بِإِذْنِ رَبِّهِ وَمَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا نُزِغْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ يَعْمَلُونَ لَهُ مَا يَشَاءُ مِنْ مَحَارِيبَ وَتَمَاثِيلَ وَجِفَانٍ كَالْجَوَابِ وَقُدُورِ الرَّاسِيَاتِ اعْمَلُوا آلَ دَاوُدَ شُكْرًا وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ تَأْكُلُ مِنْ سَآتِهِ فَلَمَّا خَرَّ تَبَيَّنَتِ الْجِنُّ أَنْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الْغَيْبَ مَا لَبِثُوا فِي الْعَذَابِ الْمُهِينِ لَقَدْ كَانَ لِسَبَإٍ فِي مَسْكَنِهِمْ آيَةٌ جَنَّتَانِ عَنْ يَمِينٍ وَشِمَالٍ كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور
فعارزوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذوات أكل خمط وأسل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إنا في ذلك لآيات لكل صبار شكور ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له من ظهير صدق الله العلي العظيم سورة سبع 34 نمبر کا سورہ ہے اور اس کی 54 آیتیں ہیں اور مکے میں نازل ہوا یہ سورہ اور یہ سبا نام کی ایک قوم تھی اسی سلسلے میں یہ سورہ نازل ہوا ہے ارشاد ہوتا ہے کہ ساری تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس کے اختیار میں آسمان اور زمین کی تمام چیزیں ہیں اور اسی کے لیے آخرت میں بھی حمد ہے اور وہی صاحب حکمت اور ہر بات کی خبر رکھنے والا ہے وہ جانتا ہے کہ زمین میں کیا چیز داخل ہوتی ہے اور کیا چیز اس سے نکلتی ہے اور کیا چیز آسمان سے نازل ہوتی ہے اور کیا اس میں بلند ہوتی ہے اور وہ مہربان اور بخشنے والا ہے اور کفار کہتے ہیں کہ قیامت آنے والی نہیں ہے آخرت کوئی چیز نہیں ہے دنیا میں آئے ہو کھاؤ پیو موج کرو دنیا سے چلے جاؤ نہ کوئی پوچھنے والا ہے نہ کوئی جانچنے والا ہے نہ کوئی حساب نہ کوئی کتاب نہ کوئی جنت نہ کوئی جہنم کچھ نہیں کفار کہتے ہیں کہ قیامت آنے والے نہیں ہے تو آپ کہہ دیجئے کہ میرے پروردگار کی قسم کہ وہ ضرور آئے گی وہ عالم الغیب ہے تم کو کیا پتا غیب کی تم کو تو خود اپنی خبر نہیں ہے تم غیب کی خبر کیا جانو وہ عالم الغیب ہے اس کے علم سے آسمان اور زمین کا کوئی ذرہ دور نہیں ہے اور نہ اس سے چھوٹا نہ اس سے چھوٹا اور نہ بڑا بلکہ سب کچھ اس کی روشن کتاب میں محفوظ ہے یعنی سب کچھ اس کے علم میں ہے تاکہ وہ ایمان لانے والے اور نیک اعمال انجام دینے والوں کو جزا دے کہ ان کے لیے مغفرت اور باعزت رزق ہے اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کے مقابلے میں دوڑ دھوپ کی ان کے لیے دردناک سزا کا عذاب معین ہے اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کے مقابلے میں دوڑ دھوپ کی کیا مطلب تاکہ وہ ان آیتوں کا انکار کر سکیں یا جھٹلا سکیں یا لوگوں کو پیغمبر کے خلاف کر سکیں ان کے لیے اللہ کہہ رہا ہے کہ دردناک سزا کا عذاب معین ہے اور جن لوگوں کو علم دیا گیا ہے وہ جانتے ہیں کہ جو کچھ آپ کی طرف
परवरदिगार की तरफ से नाजिल किया गया है, सब बिल्कुल हक है। और खुदाए गालिबो काबिल, खुदाए गालिबो काबिल हम काबिल हम्द सना की तरफ हिदायत करने वाला है। और जिन लोगों ने कुफ्र अख्तियार किया, उनका कहना है कि हम तुम्हें ऐसे आदमी का पता बताएं जो ये खबर देता है कि जब तुम मरने के बाद टुकड़े टुकड़े हो जाओगे तो तुम्हें नई खिलकत के भेस में लाया जाएगा। पैगंबर यही तो कहते थे, कयामत यही चीज तो है। तो जब पैगंबर मक्के की गलियों में फरमाते थे कि देखो अल्लाह एक है, मैं उसकी तरफ से नबी बनकर आया हूं, कयामत आएगी, तो लोग सवाल करते थे ये कयामत क्या चीज है, तो हुजूर बताते थे कि कयामत का मतलब यह है कि तुमको इस दुनिया से रुखसत होने के बाद दोबारा उठाया जाएगा, खड़ा किया जाएगा और नई जिंदगी तुमको मिलेगी। तो इसकी इस बात को लेकर हुजूर का मजाक उड़ाते थे, रसूलुल्लाह का मजाक उड़ाते थे कि ये देखिए ये कह रहे कि नई जिंदगी मिलेगी, ये देखिए कह रहे कि जैसे वहां देख के आए हो, और ये कह रहे कि जो इंसान जो है नई खिलकत के भेस में लाया जाएगा। अब यहां के ऊपर थोड़ा सा फुटनोट भी है, तो हकायक का मजाक हर दौर में उड़ाया गया है और हर दौर में मजाक राइज रहा है और आज भी राइज है। आज भी आपको हकीकतों का इनकार करने वाले और हकीकतों का मजाक उड़ाने वाले आज भी मिल जाएंगे आपको, अल्लाह का मजाक उड़ाने वाले, रसूलुल्लाह का मजाक उड़ाने वाले, आइम्मा अहले बैत के मजाक उड़ाने वाले, कुरान का मजाक उड़ाने वाले आज के दौर में भी आपको मिल जाएंगे। हर दौर में रहे, उस दौर में भी थे और आज भी हैं। कुफ्फार व मुशरिकीन अकीदे कयामत पर बहस करने और इस्लाम के दलाइल का जवाब देने के बजाय, यानी इस्लाम के सिलसिले में जो ना ये के वो जो इस्लाम दलीलें पेश कर रहा था अल्लाह की वहदानियत के सिलसिले में, या रसूलुल्लाह जो अपनी रिसालत के सिलसिले में दलीलें पेश कर रहे थे, या जो पर कयामत के सिलसिले में परवरदिगार आलम ने दलीलें पेश की हैं, इनका जवाब लाने के बजाय, दलील देने के बजाय, सबूत फराहम करने के बजाय वो क्या करते थे, मजाक उड़ाते थे और तमस्खुर से काम लिया करते थे कि कहीं आवाम के दिल में यह अकीदा मजबूत ना हो जाए, रासिख ना हो जाए कि इस तरह हमारी हैसियत खत्म हो जाएगी और लोग हमारे निजाम से बरगश्ता होकर इलाही निजाम की तरफ रागिब हो जाएंगे। तो क्योंकि जब सब इन्हीं के दीन और इनके अकीदे को कबूल कर लेंगे तो फिर हमको कौन पूछेगा और हमारे मजहब का और हमारे दीन और अकीदे का क्या होगा। इस मकाम पर एक नए अंदाज तमस्खुर की तरफ भी इशारा किया गया है, यानी मजाक तो इससे पहले भी उड़ाया गया, बाद में उड़ाया गया, लेकिन यहां पर जो मजाक किया, जो इन्होंने मजाक उड़ाया है, तो एक नया एक पहलू है थोड़ा सा कि असली कयामत का मजाक उड़ाने के साथ पैगंबर इस्लाम का भी मजाक उड़ाया, यानी कयामत के इनकार के साथ साथ और कयामत का मजाक उड़ाने के साथ साथ खुद रसूलुल्लाह का मजाक उड़ाया और लोगों से तजाहुल आरिफाना के अंदाज से कहने लगे कि हमें एक ऐसे आदमी का सुराग मिला है। जैसे मजाक नहीं उड़ाते हैं, हम आज देखा नहीं शहर में आज फला से मिले, तो फला से मिले का मतलब हमारा नहीं होता आप उससे जाके कुछ तरह सा उससे कुछ कोई हमारी नजर में उसकी अजमत या मकाम या मरतबा है, आप उससे मुलाकात करके कुछ लीजिए, नहीं मजाक कर वो देखा कैसी कैसी बातें कर रहा है। इस तरीके से तो हुजूर का भी मजाक और कयामत का भी मजाक। कहने लगे कि हम एक ऐसे आदमी का पता लगा के आए हैं जो ये कहता है कि खाक में मिल जाने के बाद और जर्रा जर्रा होने के बाद भी तुम दोबारा जिंदा किए जाओगे। खुदा जाने वो शख्स दीवाना है या अपने परवरदिगार पर इल्जाम लगा रहा है। तो क्या तुम लोग ऐसे इंसान पर ईमान लाने के लिए तैयार हो, लोगों से मजाक करके, यानी रसूलुल्लाह का मजाक उड़ा के और कयामत का मजाक उड़ा के रसूल लोगों से सवाल करते थे, क्या तुम लोग ऐसे इंसान पे ईमान लाओगे।
कि जो ऐसी ऐसी बातें कर रहा है, उसने अल्लाह पर झूठा इल्जाम, अब यहां तर्जुमा आगे वाली आयत का, कि उसने अल्लाह पर झूठा इल्जाम बांधा, ये कुफार कह रहे हैं, या उसमें जुनून पाया जाता है यानी वो दीवाना हो गया है। बल्कि जो लोग आखिरत पर ईमान नहीं रखते वो अजाब और गुमराही में मुब्तला है। क्या इन्होंने आसमान और जमीन में अपने सामने और पसे पुश्त की चीजों को नहीं देखा? यह अल्लाह उनसे सवाल कर रहा है जो कयामत का मजाक उड़ा रहे थे। यह अल्लाह उनसे सवाल कर रहा है कि जो रसूलुल्लाह का मजाक उड़ा रहे थे, कि क्या इन लोगों ने आसमान और जमीन में अपने सामने और पसे पुश्त की चीजों को नहीं देखा? पसे पुश्त का मतलब यानी जो तुम्हारे पीछे चीजें गुजर चुकी हैं उनको नहीं देखा कि हम चाहें तो इन्हें जमीन में धंसा दें या इनके ऊपर आसमान को टुकड़े टुकड़े करके गिरा दें। इसमें हर रुजू करने वाले बंदे के लिए यानी जो भी इस तरफ मुतवज्जे हो उसके लिए कुदरत की निशानी पाई जाती है। और हमने दाऊद को यह फजल अता किया कि पहाड़ों तुम उनके साथ तस्बीह परवरदिगार किया करो। आप सुनते रहते हैं जनाब दाऊद की मुनाजात, कि जनाब दाऊद जब मुनाजात करते थे तो पहाड़ भी उनके साथ साथ तस्बीह परवरदिगार करते थे, मुनाजात करते थे। हमने दाऊद को यह फजल अता किया कि पहाड़ तुम उनके साथ तस्बीह परवरदिगार किया करो, और परिंदों को मुसख़र कर दिया यानी जब वो परिंदों को बुलाते थे पक्षियों को तो पक्षी चले आते थे, और लोहे को नरम कर दिया, लोहे को नरम, जनाबे दाऊद लोहे को हाथ में लेते थे और जो शक्ल देना हो ऐसे ही बगैर भट्टी में गर्म किए उसको बना देते थे वो, और लोहे को उनके लिए नरम कर दिया कि तुम कुशादा और मुकम्मल जिरह बनाओ और कड़ियों के जोड़ने में अंदाजे का ख्याल रखो, और तुम लोग सब नेक अमल करो कि मैं तुम सब के आमाल का देखने वाला हूं। ये तो जनाबे दाऊद थे। और हमने सुलेमान के साथ हवाओं को मुसख़र कर दिया, जहां जनाबे दाऊद को पक्षियों के ऊपर पहाड़ों के ऊपर इख्तियार दिया और लोहे को उनके हाथ में नरम कर दिया, वहीं जनाब सुलेमान को हवाओं के ऊपर इख्तियार दे दिया कि उनकी सुबह की रफ्तार एक माह की मसाफत थी और शाम की रफ्तार भी एक महीने के बराबर थी, और हमने उनके लिए तांबे का चश्मा जारी किया। तांबा तो समझते हैं ना, तांबे का, तांबे को क्या बोलते हैं गुजराती में है? तांबा ही बोलते हैं ना, तांबे के बर्तन होते हैं। तांबे का चश्मा उनके लिए जारी कर दिया, और जिन्नात में ऐसे अफराद पैदा किए, बना दिए जो खुदा की इजाजत से उनके सामने काम करते थे, क्योंकि जनाबे सुलेमान का इख्तियार हवाओं पर भी था, फिजाओं पर भी था, खलाओं पर भी था, और जिन्नात उनकी खिदमत में हाजिर रहा करते थे। जो खुदा की इजाजत से उनके सामने काम करते थे, और जिसने हमारे हुक्म से इनहराफ किया हम उसे आतश जहन्नम का मजा चखाएंगे। ये जिन्नात सुलेमान के लिए जो वो चाहते थे बना देते थे, जैसे मेहराबे, तस्वीरें, हौजों के बराबर प्याले, बड़ी बड़ी जमीन में गड़ी हुई देगें, ये सब कौन बनाता था? जिन्नात बनाते थे। किसके लिए? जनाब सुलेमान के लिए। आले दाऊद शुक्र अदा करो, और हमारे बंदों में शुक्रगुजार बंदे बहुत कम हैं। ये सब कौन है? यारे दाऊद हैं। तो परवरदिगार कह रहा कि हमने तुमको इतना सब इख्तियार दिया है, किस लिए? ताकि तुम हमारा शुक्र अदा करो, इसलिए कि हमारे शुक्र करने वाले बंदे बहुत कम हैं। फिर जब हमने उनकी मौत का फैसला कर दिया तो उनकी मौत की खबर भी जिन्नात को किसी ने बताई। जनाब सुलेमान मर गए थे, दुनिया से रुखसत हो गई, लेकिन किसी को पता नहीं चला कि सुलेमान मर गए हैं। बल्कि जैसे असा लिए हुए खड़े थे वैसे ही खड़े खड़े
आंखें खुली हुई जैसे देख रहे हैं, और जो भी करीब आता था चला जाता था कि अरे बादशाह सलामत है, क्योंकि जनाबे सुलेमान को अल्लाह ने बादशाही दी थी, लेकिन किसी की हिम्मत नहीं पड़ती थी करीब आने की, और बरसों ऐसे खड़े रहे जनाबे सुलेमान मरे हुए। जनाब सुलेमान बरसों खड़े रहे ऐसे ही, और किसी की हिम्मत नहीं कि जो करीब आ जाए, और लगता था जैसे जिंदा है, और जबकि मर चुके थे। आले दाऊद, फिर जब हमने उनकी मौत का फैसला कर दिया तो उनकी मौत की खबर भी जिन्नात को किसी ने सुनाई है, सिवाय दीमक के जो उनके असा को खा रही थी, और वो खाक पर गिरे तो जिन्नात को पता चला कि अगर वो गैब के जानने वाले होते तो इस जलील करने वाले अजाब में मुब्तला न रहते। अब यहां से कुछ आयतें बाकी हैं जो इंशाअल्लाह आने वाले दर्स में आपकी खिदमत में बयान की जाएंगी। यहाँ के ऊपर वक्त तमाम होता है। ये 14 आयतें और इन 14 आयतों का तर्जुमा और मुख्तसर सी तफसीर आपकी खिदमत में बयान हुई है। बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावात। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم ورتل القرآن ترتيلا। आप देखें, 2 महीने 8 दिन की तातील के बाद आज पहला दर्स आपकी खिदमत में है, और इब्तदाई दर्स में हमेशा इसी बात पे कोशिश की कि कम से कम एक दर्स कुरान मजीद के सिलसिले में थोड़ी सी कुरान की तिलावत और उसके फजाइल पे मुंतकबी, ताकि इंसान इस जानिब मुतवज्जे हो जाए कि देखिए कुरान भी पढ़ना ज़रूरी है, कुरान को देखना भी ज़रूरी है, कुरान को समझना भी ज़रूरी है। सबकी अलग अलग फजीलतें हैं, लिहाजा हकीकत में वो अफराद खुश नसीब हैं जो अपने वक्त को निकाल के आते हैं, जनाब कुछ न कुछ आयतों की तिलावत करते हैं। तिलावत कुरान मजीद का सुनना भी फजीलत का हामिल है, और सुनने के साथ साथ जनाब पढ़ रहे हैं, अगर हम भी कुरान को खोल के बैठ जाएं और कुरान के हरूफ को देखते रहें तो ये भी सवाब, कुरान का पढ़ना भी सवाब है, कुरान का पढ़ाना भी सवाब है, सब चीज़ें। तो इसीलिए ये कुरान शिफा भी है, रहमत भी है मोमिनों के लिए, लेकिन जालिमों के लिए नुकसान का सबब है। तो अब हमें थोड़ा सा कुरान मजीद की तरफ मुतवज्जे होना चाहिए कि अगर हम कुरान को पढ़ना जानते हैं तो जब भी, इसलिए कि हर इंसान के पास कौन सा वक्त है कि जिसमें वो तिलावत कर सकता है, तफसीर को तर्जुमे को देख सकता है, मुमकिन है किसी को मगरिब के बाद हो उसको मगरिब के बाद काम हो, किसी को जोहर के बाद वक्त हो, किसी को जोहर से पहले वक्त हो, किसी को फज्र से पहले हो, तो मालूम हुआ कि वो अपनी खुद ज़रूरत को समझ सकता है कि उसके पास किस वक्त है। लेकिन बहरहाल कुरान मजीद से तवस्सुल रखना, तवस्सुल करना बहुत ज़रूरी है, ये हमारी शिफात भी करेगा मैदान महशर में, रवायतों में मिलता है। और आप देखें सारे मासूमीन कुरान मजीद की तिलावत अंबिया, वो अपने ज़माने में सोहफे के इलाही की तिलावत किया करते थे, तो सबका राबता इससे रहा। अब ये है कि आप देखें तिलावत कुरान के सिलसिले में मासूम फरमाते हैं 4th इमाम के सिलसिले में कि हमारे जद की आवाज़ इतनी अच्छी थी, 4th इमाम इतने हसीन
انداز میں قرآن مجید کی تلاوت کرتے تھے کہ اس سے بہتر کوئی نہیں کیا کرتا تھا۔ جب سکا پانی پلانے والے، اس زمانے میں تو گھر گھر نل تھا نہیں، پانی کی سہولت تھی نہیں، یہ سکا ہی پانی کا انتظام کرتے تھے، ان کا کام ہی یہی تھا، کاروبار ہی یہی تھا۔ وہ لوگ بھی جب امام کے گھر کے قریب سے گزرتے تھے اور چوتھے امام تلاوت قرآن کیا کرتے تھے تو یہ سکا رک جایا کرتے اور امام کی تلاوت کی آواز کو سنتے تھے، بہت بہترین انداز میں امام کرتے تھے۔ چھٹے امام فرماتے ہیں جو کوئی قرآن کی تلاوت کو سنے، ابھی جناب تلاوت کر رہے تھے، آپ سن رہے تھے، سنے تو اس کے ہر حرف کے بدلے ایک حسنہ، ایک نیکی لکھی جاتی ہے اور ایک گناہ مٹایا جاتا ہے، ختم کیا جاتا ہے، اور ایک ایک درجہ آخرت میں اس انسان کا بلند کیا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے قرآن کا دیکھنا، تلاوت ہو رہی ہے، کان سے سن بھی رہے ہیں لیکن قرآن کو کھول کے سامنے رکھا ہے، اس کو دیکھ بھی رہے ہیں، تو دیکھنے پہ بھی یہی نیکی ہے، سننے کی ایک نیکی مل ہی رہی ہے، آنکھوں سے دیکھنے کی بھی، ایک ایک حرف کے بدلے ایک ایک نیکیاں، ایک ایک حرف کے بدلے ایک ایک گناہ معاف ہوتے ہیں اور ایک ایک حرف کے بدلے ایک ایک درجات بڑھاتے جاتے ہیں۔ یعنی جب بھی تلاوت قرآن گھر پہ آپ ٹی وی پہ لگا کے سن رہے ہیں، اگر آپ تھوڑا سا بھی جانتے ہیں قرآن اور آپ کے پاس وقت ہے، وقت نہیں ہے تو تھوڑا سا نکال قرآن کو ملاتے چلے جائیں، وہ پڑھ رہا ہے آپ دیکھتے بھی جائیں، ممکن ہو تو دہراتے بھی جائیں، نہیں تو سنتے جائیں۔ اب یہاں نیکیاں ڈبل ہو جائیں گی، سننے کا بھی اجر ملے گا، دیکھنے کا بھی اجر و ثواب ملے گا۔ جو کوئی کسی کو قرآن مجید کا ایک حرف پڑھائے، تعلیم قرآن دینا، تعلیم لینا ایک حرف کے بدلے ایک نیکی، لیکن اللہ نے اس منزل پہ پہنچا دیا ہے کہ ہم تعلیم قرآن دے سکتے ہیں، تو ایک ایک حرف کے بدلے دس دس نیکیاں لکھی جائیں گی، دس دس گناہ معاف ہوں گے اور دس دس دردات آخرت میں بلند ہوں گے۔ پھر چھٹے امام فرماتے ہیں جس گھر میں کوئی تلاوت قرآن مجید کرتا ہے، پڑھتا ہے، تو اہل آسمان اس کو اسی شوق سے دیکھتے ہیں، اسی نگاہ سے دیکھتے ہیں جیسے زمین والے ستاروں کو دیکھتے ہیں۔ جب رات میں ستارہ نکلتا ہے، آپ بیابان میں ہو، جنگل میں ہو، روشنی جہاں کم ہو تو کتنا بھلا معلوم ہوتا ہے، تو اسی طریقے سے اہل آسمان اس گھر کو اسی حسرت بھری نگاہوں سے دیکھتے ہیں جیسے زمین والے آسمان کو دیکھتے ہیں، ستاروں کو دیکھتے ہیں۔ جس نے قرآن مجید پڑھا وہ غنی ہے اور اس کے بعد فقیری نہیں، اور اگر اس کے بعد بھی فقیری ہے تو پھر اس کے لیے غنا نہیں، مالداری۔ یعنی اگر آپ نے قرآن مجید سے توسل کیا، چاہے علم کے اضافے کے لیے، چاہے دولت کے اضافے کے لیے، اس قرآن کی تلاوت کرتے جاتے ہیں تو امام کیا فرماتے ہیں، اس کا توسل جو ہے تمہارے لیے کارآمد ثابت ہوگا، بہتر ثابت ہوگا، اگر اس کے بعد بھی نہیں ہے تو سمجھ جاؤ کہ تمہارے مقدر میں نہیں ہے۔ چھٹے امام فرماتے ہیں جو مومن بحالت جوانی قرآن کو پڑھے، جوان ہے اس لیے کہ جوانی کے زمانے میں وقت نکالنا بہت مشکل ہوتا ہے، تو اس کے پڑھنے والے کو، اس جوان کے گوشت اور کھال اور خون میں قرآن مجید داخل ہو جائے گا، خدا اس کو اپنے برگزیدہ چنے ہوئے پیغمبروں کے ساتھ رکھے گا اور قرآن کو روز قیامت عذاب سے روکنے والا بن جائے گا۔ کسی طرح کا کوئی بھی عذاب آئے گا تو آخرت میں یہ قرآن روکے گا، اس نے مجھ سے انس رکھا، اس نے مجھ سے رابطہ رکھا، اس نے میری تلاوت کی، اس نے مجھے سمجھنے کی کوشش کی، لہذا وہ حلقہ، وہ سپر بن جائے گا۔ اے میرے رب، قرآن کہے گا، اے میرے رب
हर अमल करने वाले को अल्लाह ने उसका अजर अता किया सिवाय मुझ पे अमल करने वाले को, यानी ये शख्स मेरे तिलावत करता था। अब इमाम क्या फरमाते हैं, बस उसके बेहतरीन बख्शिश और अता इनायत फरमा, अल्लाह ताला उसको जन्नत के दो हुल्ले अता करेगा, बेहतरीन लिबास जिसकी कोई मिसाल ना हो अता करेगा, इसके सर पर ताज करामत अता करेगा, हमने तुझे राजी कर दिया, अल्लाह कुरान से कहेगा हमने तुझे राजी कर दिया, कुरान कहेगा ऐ मेरे रब मैं तो इसके लिए इससे ज्यादा चाहता था कि और दिया जाए, बस खुदा इसके नामे आमाल को इसके दाहिने हाथ में दे देगा, किसके, जो कुरान पढ़ता है, जो कुरान को समझने की कोशिश करता है, दाहिने हाथ में दे लेंगे, और इससे कहा जाएगा कुरान पढ़ता जा और बुलंदी मर्तबा को हासिल करता जा। कुरान से पूछा जाएगा हमने हक पूरा कर दिया तुझे, वो अर्ज करेगा हां अब मैं राजी हूं, यानी गोया के कुरान इतनी सिफारिश करेगा, इतनी करेगा कि ये दाखिले जन्नत हो जाएगा, कौन, जो कुरान से वाबस्ता है। पांचवें इमाम फरमाते हैं जिस किसी ने सूरह तौहीद, कुल हुवल्लाह याद है कि नहीं, जिस किसी ने सूरह तौहीद एक बार पढ़ा, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस्समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, एक बार पढ़ा तो उसको बरकत अता होगी, और जिसने दो बार पढ़ा उस पर और उसके अहलो अयाल पर बरकत नाजिल होगी और उसके हमसायों पड़ोसियों पर भी बरकत नाजिल होगी। जिसने सूरह तौहीद को 12 मरतबा पढ़ा इसके लिए जन्नत में 12 कस्र अता किए जाएं। कस्र ऐसा मकान कि जिसकी, यानी दुनिया में तो बहरहाल जन्नत की किसी चीज की कोई नजीर नहीं है, बहुत बड़े बड़े जिसमें हजार हजार रूम होंगे, एक कस्र में हूरे होंगी, गलमान होंगे, ये सारी, तो उसे जो 12 मरतबा पढ़ेगा 12 कस्र जन्नत के अता किए जाएंगे, और इसके मुहाफिज मलाइका बहिश्त के मुहाफिजों से कहेंगे कि हमें हमारे फला भाई के कस्र के पास ले चलो, हम उनको देखेंगे, और जो सूरह तौहीद को 100 मरतबा पढ़े इसके 25 बरस के गुनाह माफ हो जाएंगे सिवाय दो गुनाह के, जिसने किसी को कत्ल कर दिया हो और किसी का माल चाहे जैसे गस्ब कर लिया हो, जबरन ले लिया हो, मांग के लिया हो, दे नहीं रहा हो, जिसने किसी का माल ले लिया हो और उसे न दे, ये दो नहीं माफ होंगे, बाकी 25 बरस के गुनाह माफ हो जाएंगे। और जिसने 400 मरतबा सूरह तौहीद को पढ़ा उसे 400 शहीद का सवाब मिलेगा, शहीद के खून का पहला कतरा जैसे ही जमीन पर गिरता है परवरदिगार इसके सारे गुनाहों को माफ कर देता है। और जिसने दिनों रात मिला के 24 घंटे 1000 मरतबा पढ़ा, मरने से पहले सकरात में वो अपनी जगह जन्नत में देख लेगा। जो कोई सूरह कद्र इन्ना अंजलना को पढ़े वो ऐसा है जैसे अल्लाह की राह में जिहाद कर रहा हो, मुजाहिद जैसे मैदान जंग में करते हैं। जो दिल ही दिल में पढ़े, धीरे धीरे पढ़े, जैसे राह खुदा में जख्मी होने वाला और अपने खून में लौटने वाले के मानिंद है। ज्यादा फजीलत किसकी है, जो जहर से थोड़ा बुलंद आवाज से पढ़ता है कि दाहिने बाएं वाले सुन ले। और जो कोई एक और इसकी 1000 गुनाह को बख्श देगा। फिर इमाम फरमाते हैं जो अल्लाह और रोज़े कयामत पर ईमान लाया उसको चाहिए कि हर नमाज फरीजा के बाद, जो हम वाजिब नमाज पढ़ते हैं मगरिब इशा फज्र जुहर असर, इसके बाद उसे चाहिए कि कुल हुवल्लाहु अहद पढ़े, चाहे एक ही मरतबा क्यों न पढ़े, तो इसकी दुनिया और आखिरत की नेकी को जमा कर देगा,
दुनिया भी इसकी अच्छी हो जाएगी, आखिरत भी अच्छी हो जाएगी इस बंदे की, और उसको और उसके वालदैन और उसकी औलाद को अल्लाह बख्श देगा। आयतल कुर्सी की ताकीद है, तस्बीह फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैहा और सूरह तौहीद की और बहुत सारे हैं, लेकिन जिस वही है कि जितना भी आप दो चार पांच चीजें पढ़ सके पढ़ना चाहिए आखिरी इस सिलसिले की। जो कोई कुरान की एक आयत भी यकीन और सिद्क नीयत के साथ पढ़े, यकीन हो कि नहीं, बहरहाल ये अल्लाह का कलाम है, इसका अज्र है, इसका सवाब है, यकीन के साथ पढ़े तो मशरिक और मगरिब के दुश्मनों से महफूज रहेगा। लिहाजा दुआ करते हैं परवरदिगार हम सबको अहले बैत की सीरत पे चलने की तौफीक इनायत फरमा, मज़ारात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा, उलमाए इल्लाम के सायों को हमारे सरों पे बाकी फरमा, इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हमारी इन इबादतों को बारगाह खालिक कायनात में शरफ़ कबूलियत इनायत फरमा, इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सबको उनके ऐवान व अंसार में शुमार फरमा। तैयब अल्लाह, चार मिनट हैं, इन चार मिनट में अगर कोई सवाल हो, कोई मसला हो, कोई बात हो, कोई सुझाव हो, कोई राय हो, कोई मशवरा हो, बिस्मिल्लाह। जी जी हाँ बताइए, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, वहीं से पूछ लीजिए वहीं से, ताकि सबको पता चले। हम लोग 17 रबीउल अव्वल रसूलुल्लाह की विलादत मनाते हैं, आम मुसलमान 12 को क्यों मनाते हैं? जिस तरीके से हमारे यहाँ बहुत से अइम्मा अलैहिस्सलाम की विलादत या शहादत की तारीखों में इख्तिलाफ है, और दो तारीखें हैं, मसलन जनाब फातिमा की शहादत की तारीख एक 13 जमादिउल अव्वल है, दूसरे 3 जमादिउस्सानिया है। इसी तरीके से और दूसरे इमामों में भी इख्तिलाफ है, जनाब अब्बास उनकी विलादत अब यहाँ गुबर 7 रजब को मनाते हैं, बाकी अपना ईरान इराक में 4 शाबान को मनाते हैं। इसी तरीके से रसूलुल्लाह की जो विलादत की तारीख है या वफात की तारीख, इनमें दोनों में इख्तलाफ है, तारीख में दोनों तारीखें लिखी हुई हैं। ख़ुद हमारे यहाँ भी 12 का तस्करा है, हमारे यहाँ की तारीख में भी 12 तारीख का तस्करा है, लेकिन शियों के नज़दीक मोतबर 17 रबीउल अव्वल है, उनके यहाँ भी 17 का तस्करा है। अहले सुन्नत के यहाँ भी 17 रबीउल अव्वल का तस्करा है कि 17 को पैदा हुए, लेकिन वो लोग मोतबर 12 को मानते हैं। इस वजह से आम मुसलमान 12 रबीउल अव्वल को रसूलुल्लाह की विलादत मानते हैं, और हमारे यहाँ जो रसूलुल्लाह की विलादत है वो 17 रबीउल अव्वल को मनाई जाती है। जी और कोई दूसरा सवाल? जी क्योंकि आखिर के जो 2-4 मिनट होते हैं, और सवाल का फ़ायदा ये होता है कि सवाल एक इंसान का होता है, और मालूमात में माशाल्लाह से जितने भी लोग होते हैं उन सब की इजाफा हो जाता है, ये सवाल का फ़ायदा होता है। तो बहरहाल अगर कोई भी वज़ू से मुतालिक, नमाज से मुतालिक, बाकी आमाल से मुतालिक या अकीदे और ईमान से मुतालिक कोई अगर सवाल आपके जहन में है, तो इंशाल्लाह आप ये जो 5-7 मिनट का वक्त रहता है इसमें आप सवाल कर सकते हैं, ताकि आपके भी इल्म में इजाफा हो, और जो लोग सवाल सुन रहे हैं, जवाब सुन रहे हैं, उनके इल्म में भी इजाफा हो। उस परवरदिगार आलम की बारगाह में हम दुआ करते हैं कि बार इलाहा इस छोटी सी कोशिश को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, हम सबको इल्म और मारफत के जेवर से आरास्ता फरमा, मोमिनीन जहाँ जहाँ भी आबाद हैं सबकी जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा,
मौला इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के सहूर में ताजील फरमा, हम सब को इमाम के ग़ुलामों में और उनके नासरों में शुमार फरमा। आप हज़रात से गुजारिश है कि एक मरतबा सूरह हम्द की तिलावत फरमा कर इस दर्स में जो हज़रात मौजूद हैं उनके मरहूमीन और वो तमाम मराजे और उलमा और मोमिनीन जो आज हमारे दरमियान में नहीं हैं उनकी अरवाह को बख्श दें।